रात ठंडी थी और छोटी सी बिल्ली अकेली थी। उसने एक पुराना डब्बा ढूंढ लिया, बस इतनी सी जगह जहां वो छुप सके। तब एक स्ट्रीट डॉग वहां आया। वो पास ही लेट गया, बिना छुए, बस पास। उसके पास कंबल नहीं था, पर आज रात उसे ठंड नहीं लगी।